पीटीआई ने अदलिया की आज़ादी के लिए मुल्क गिर एहतजाज की ताज़ा कॉल दी है और इस्लामाबाद में अवामी इज्तिमात पर पाबंदी के बावजूद डी चौक पर भी मुजाहरे करने का ऐलान किया है। बानी पीटीआई से मंसूब ऐलान के मुताबिक 4 अक्टूबर को इस्लामाबाद के डी चौक पर एहतजाजी मुजाहरा किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से वफाकी हुकूमत और दीगर इदारों को पीटीआई के कारकुनान के खिलाफ कार्रवाई न करने की सूरत में संगीन नताइज की धमकी के एक रोज़ बाद पार्टी ने इस प्लान का ऐलान किया। बानी पीटीआई के ऐलान के मुताबिक पीटीआई कल मियांवाली, फैसलाबाद और बहावलपुर में एहतजाज करेगी, जबकि इसी तरह का मुजाहरा 5 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान लाहौर में किया जाएगा।